असलकम फ्रेंड्स आज मैं आपको डी एस एल आर कैमरा के अंदर जो मेन बोर्ड की स्ट्रिप होती है उसको कैसे रिपेयर करते हैं इसका तरीका बताऊंगा। ये हमारे पास एक डी एस एल आर कैमरा है और ये इसकी डिस्प्ले स्ट्रिप जो है वो फाल्टी हो गई है अब हम हीट गन की मदद से इसको रिमूव करेंगे बड़े आराम से हमने इसको रिमूव करना है ताकि बोर्ड जो है वो डैमेज ना हो ये जो हीट है वो भी उसी जगह पे देनी है जहां पे ये जैक लगा हुआ है ये देखें ये हमने इसके ऊपर से रिमूव कर ली है अब बाकी जो इसका रेजिडुअल है वो हम सोल्डरिंग आयरन की मदद से रिमूव करेंगे ये देखें ये हम सोल्डरिंग आयरन की मदद से इसके जो पॉइंट हैं वो हम साफ कर रहे हैं ये इसकी जगह पे अब हम जो नया जैक है स्टेप का वो हम फिक्स करेंगे ये हम आपको जूम के अंदर से भी दिखा रहे हैं कि कैसे हम इस जैक को लगा रहे हैं सोल्डरिंग आयरन की मदद से आपने आराम से ये जो है इसके सारे जो पॉइंट हैं वो इस सोल्डरिंग आयरन से लगाने हैं ये जो मेन बोर्ड है ये काफी कास्टली होता है इसलिए अगर हम इसको रिपेयर कर लें तो हमारी काफी बचत जो है वो हो जाती है वीडियो को देखने के साथ साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें लाइक कर दें और शेयर भी कर दें ताकि आपको नई अपडेट्स जो हैं वो मिल सके ये देखें ये बस कंप्लीट होने को है इसमें यह ख्याल रखना है कि कोई पॉइंट जो हुआ है वो आपस में जुड़े ना ये देखें ये जो जैक है वो हमने फिक्स कर लिया है अब हम ये क्लीनर की मदद से हम इसको साफ कर देंगे अब हम कैमरे को बंद करेंगे और हमारा जो कैमरा है वो बिल्कुल ओके कंडीशन में है इफ यू लाइक माई वीडियो लाइक इट एंड सब्सक्राइब माई चैनल थैंक यू